हेलो गाइस, आप लोग देख सकते हैं HF डिलक्स है हमारे पास आई हुई। इसमें रिंग पिस्टन डालना था। चलिए वाल के बारे में बताते हैं। देखिए वाल सील है, वाल स्टीम जिसको बोलते हैं हम लोग। देखिए बैठा रहे हैं, एक लेफ्ट की तरफ लगेगा छोटे वाल पे, एक बड़े वाल पे लगेगा। देखिए आपको दिखाते हैं कैसे बैठा है। इसमें हल्का सा ऑयल लगा है, उसको दबा दें बैठ जाए। तो देखिए हमने वाल सेल फिटिंग कर लिया। वाल देखिए बड़ा वाला है, ये पेट्रोल वाला है। ये देखिए जो पलक का जो छोटा वाल है साइलेंसर पे जहाँ पे आग लगता है। ये देखिए स्प्रिंग डाल दिए हैं, वाल डाल दिए हैं। अभी लॉक डालेंगे इसमें। बने रहे हमारे साथ में राजू ऑटो गैरेज पे। लाइक करें और सब्सक्राइब करें राजू ऑटो गैरेज। देखिए लॉक है, हमने लॉक फिटिंग कर रहे हैं। तो ये देखिए एक फिटिंग हो चुका है, दूसरा फिटिंग करने जा रहे हैं। तो काफ़ी दिक्कत होती है बैठाने में इसमें। देखिए हमारे पास कूलर भी है, दिखाते हैं आपको कैसे फिटिंग करना है। देखिए हमने एक एक करके लॉक रख लिया है। एक बड़ी स्प्रिंग रहती है, एक पतली सी रहती है उसमें, और फिर